क्या सच में अगर हाथी की सूंड में चींटी घुस जाए तो हाथी मर जाता है? इस बात में कितनी सच्चाई है, चलिए जानते हैं। दरअसल यह एक बहुत पुरानी गलतफहमी है। हाथी की सूंड लगभग 400 मांसपेशियों मसल्स से बनी होती है। इसमें एक भी हड्डी नहीं होती और यह इतनी मजबूत और लचीली होती है कि हाथी इसकी मदद से बड़ा पेड़ भी उखाड़ सकता है। जब कोई छोटा कीड़ा या चींटी उसकी सूंड में चली जाती है तो हाथी को थोड़ी बेचैनी जरूर होती है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हमारी नाक में कुछ चला जाए। लेकिन हाथी इतना कमजोर नहीं होता कि एक चींटी से उसकी जान चली जाए। वह बस अपनी सूंड को तेजी से हिलाता है और जोर से छींक कर उस चींटी को बाहर निकाल देता है। बेशक अल्लाह हर चीज